चिड़िया अपने घर में अपनी बेटी के साथ बैठी हुई थी कि गुड़िया की नानों का फोन आ जाता है। रानो बेटी, इस रविवार को तुम्हारी बहन की शादी है। माँ, इतनी अचानक सब हुआ और आपने मुझे बताया ही नहीं। वही तो बता रही हूँ, तुम गुड़िया को साथ जरूर लेकर आना और अपने दोस्तों को भी ले आना। सब मिलकर खूब मस्ती करेंगे। माँ ठीक है, मैं जरूर आऊंगी और मेरे दोस्त भी शायद मेरे साथ आए। रानो चिड़िया फोन रखती है तो गुड़िया उछलने लगती है। मौसी की शादी है, मैंने सुन लिया है। मम्मा मम्मा बहुत मजा आएगा, हम सब जाएंगे। गुड़िया बेटी, कल ही जाना है। मैं अभी जाकर तोते और कबूतर को भी बता आती हूँ। सबने तैयारी करनी होगी। मम्मा चिड़िया घर से निकलती है। रानो, मैं अपने सोने के झुमके साथ लेकर जाऊंगी। सोने के झुमके पहनकर जब मैं तुम्हारी बहन की शादी में नाचूंगी तो सब देखकर हैरान हो जाएंगे। रानो बहन, मेरी मानो तो गोरी कौवी को ना लेकर जाना। तुम्हें तो पता है वो हर बार कोई ना कोई उल्टा काम करती है जिससे सबको शर्मिंदा होना पड़ता है। मैंने उसे नहीं बताया, आप भी उससे बात ना करना। फिर रानो चिड़िया तोते की तरफ जाती है। तोता और उसकी पत्नी हरियाली तोती नदी किनारे बैठे हुए थे। तोते और हरियाली, कल तैयारी कर लेना, हम सब कल मेरी माँ वाले जंगल जा रहे हैं। वहाँ क्या है, कोई फंक्शन है क्या? हाँ, मेरी छोटी बहन की शादी है। माँ ने सबको बुलाया है, आपको भी। पेड़ के ऊपर बैठी हुई गोरी कौवी सब सुन रही थी। सबको बुलाया है, लेकिन मुझे नहीं बुलाया। तोते और तोती, याद रखना, गोरी कौवी मिले तो उससे कोई बात ना करना। मुझे कबूतर ने भी उसे साथ लेकर जाने से मना किया है। हाँ चिड़िया, वो गोरी की बच्ची तो हर खुशी गम में बदल देती है। देखती हूँ मैं भी तुम सब गोरी को छोड़कर कैसे जाते हो। चिड़िया रात को अपने घर में अपनी बेटी के साथ लेटी हुई थी। मम्मा, आपने सबको बता दिया क्या? गोरी आंटी को भी बता दिया? सबको बता दिया बेटी, लेकिन गोरी आंटी को नहीं लेकर जाना। गुड़िया बेटी, वो बहुत बुरी है। हर समय वो किसी न किसी से लड़ाई करती रहती है या फिर कोई ना कोई चोरी करती रहती है। लेकिन मम्मा, गोरी आंटी के बिना मजा भी तो नहीं आता, वो तो मेरी फेवरेट है। चुप कर जा, आई बड़ी गोरी की फैन। दूसरे दिन सुबह सवेरे ही सब बड़े पेड़ पर इकट्ठे होने लगते हैं। मामा चिड़िया अपनी बेटी के साथ अपना सामान लेकर पहुंच जाती है। थोड़ी देर बाद कबूतर और कबूतरी भी पहुंच जाते हैं। तोता और तोती भी आगे थे। सब आगे, अब चलें, सफर शुरू करें। तभी तोते की नजर दूर जाती है। वो कौन अपना बैग उठाए आ रहा है? वो तो गोरी कौवी है। उसे किसने बता दिया? गौरी भी वहाँ पहुँच जाती है। कोई मुझे बताए या ना बताए, गोरी को सब पता होता है। मैं तो जाऊंगी। चिड़िया, तुम्हारी बहन मेरी भी तो बहन है और तुम्हारी माँ तो मेरी सहेली बनी हुई है। अब मजा आएगा सफर का। गोरी आंटी आ गई, गोरी आंटी आ गई, हुर्रे! मुझे देखकर तो सबको जैसे सांप सूंघ गया हो। एक छोटी गुड़िया को ही मेरे आने की खुशी हुई है और इस मोटी चोंच वाले की तो आंखें ऐसे बदल गई हैं जैसे इसने मुझे उठा कर ले जाना है। चल गुड़िया, चले हम। दोस्तों, अब तो गोरी साथ ही जाएगी। जरा ध्यान से अपनी अपनी चीजों की रक्षा करना। फिर वो सब वहाँ से उड़ते हैं। सारे पक्षी आगे पीछे उड़ते हैं। सारे जंगल के पक्षी एक साथ उड़ते हुए गुड़िया की नानों के घर जा रहे थे। आधे रास्ते में जाकर वो सब एक नदी किनारे रुकते हैं। मैं तो थक गई हूँ। मैं भी थक गई हूँ। आप सब यहाँ बैठे, मैं नदी से पानी पी लूं। गौरी थोड़ा दूर जाती है तो वहाँ एक पक्षी पानी पूरी बेच रहा था। गोरी कौवी आहिस्ता आहिस्ता पीछे से जाती है और पानी पूरी चोरी करके खाने लगती है। वो पक्षी गोरी को देख लेता है। चोर चोर, मैंने चोर पकड़ लिया। ना पक्षी, मैं तो देख रही थी कि पानी पूरी का पानी तीखा है या फीका। ऐसा कहते हुए गोरी वहाँ से भाग जाती है। पुलिस पुलिस, जल्दी आओ, मैंने देखा जंगल में एक चोरों का टोला फिर रहा है, उनको आकर पकड़। थोड़ी ही देर बाद पुलिस वहाँ आ जाती है। पक्षी, कहाँ है वो चोर? मेरे साथ आओ। वो पक्षी पुलिस को चिड़िया, कबूतर, तोता और गोरी कौवी के पास ले जाता है। ये कौवी खाने की चीजें चोरी करती है और ये सब भी इसके साथ ही हैं।
ना ना, हमने तो कुछ चोरी नहीं किया। गौरी, क्या तुमने कोई शरारत की है? नहीं नहीं, मैं तो ऐसे ही वहाँ घूमने गई थी। सब चलो, जेल जाकर सबको पता चलेगा। पुलिस पुलिस, प्लीज हमें जाने दो, हम सब तो मेरी बहन की शादी पर जा रहे हैं। बहुत मुश्किल से चिड़िया पुलिस से जान बचाती है। पुलिस चली जाती है। गौरी, तुम्हारी वजह से हम सबको पुलिस पकड़ कर ले जाने वाली थी। क्या हुआ, एक दो पानी पूरी ही तो खाई थी, वो पक्षी तो मेरे पीछे ही पड़ गया। गुड़िया हंसने लग जाती है। इसका मतलब गौरी आंटी ने अपना काम शुरू कर दिया। वो सब फिर से उड़ते हैं और शाम से पहले पहले चिड़िया की माँ के घर में पहुँच जाते हैं। बाहर से घर सजा हुआ था, लाइट्स जल रही थीं। दूर से ही घर शादी वाला घर दिख रहा था। घर के बाहर बड़े से खेमे में मेहमानों के बैठने का इंतजाम था। गुड़िया की नानो सब आने वाले पक्षियों को अनार का जूस देती है। माँ जी, अनार का जूस पीने का तो मजा ही आ गया, क्या एक गिलास और मिलेगा? लूसी अपने झुमके निकाल कर पहनती है और सबसे कहती है, मेरे झुमके कैसे लग रहे हैं? मैं ये झुमके पहनकर मेहंदी में डांस करूंगी। लूसी के झुमके देखकर गोरी कव्वी की आंखें तो खुली की खुली रह जाती हैं। मोटी कबूतरी, तेरी शक्ल है ये झुमके पहनने वाली, ये झुमके तो मेरे पास होने चाहिए। गोरी मन ही मन में ऐसा सोचती है। लूसी अपने झुमके उतार कर बैग में रखती है और सब गप्पों में लग जाते हैं। शोर ही शोर था, बाहर पटाखा जलता है। सब बाहर चले जाते हैं और गोरी कव्वी धीरे से लूसी के बैग से झुमके निकाल लेती है। अब छुपाऊं कहाँ? गोरी कव्वी को जल्दी जल्दी झुमके छुपाने के लिए कोई जगह नहीं मिलती, तो वो झुमके लेकर वहाँ से भाग जाती है। मेरे झुमके, भतीजी, मेरे झुमके मेरे बैग में नहीं है, मैं लुट गई। जल्दी से सब देखो कि गोरी कव्वी है या भाग गई। भागी, उसे मैंने अभी अभी जाते हुए देखा है। तो फिर वही ले गई है। लूसी और कबूतर बेचारे शादी छोड़कर गोरी के पीछे भागते हैं, एक आगे से और दूसरा पीछे से। एक तरफ से तोता तो दूसरी तरफ से रानो चिड़िया, सब मिलकर गोरी को घेर लेते हैं। गोरी रुक जाओ, लूसी के झुमके सीधे से दो, वरना सब मिलकर मारेंगे तुझे। चिड़िया, कबूतर और तोते, मैं कौन सा भाग रही हूँ, मैं तो मजाक कर रही थी। लो लो लूसी, अपने झुमके ले लो, मुझे तो कोई मजाक भी नहीं करने देता। ऐसा मजाक दोबारा ना करना, ऐसा ना हो कि तुम्हारी वजह से मेरी बहन की शादी खराब हो जाए। बेशरम कव्वी, चोरनी कव्वी। लूसी, जो भी